गाइस वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। गाइस आज हम आप लोगों को बताएंगे ये इंजन में नया एक बीमारी आ गया और वो बीमारी आप लोग का सामने देखेंगे क्या है नहीं है। तो देख लेते हैं क्या है नहीं है। ठीक है, स्टार्ट करके देखते हैं। मारो मारो। अरे ये नया डिज़ाइन का आवाज़ हो रहा है यार, ये कहाँ से आवाज़? देखिए तो वाटर पम्प देखिए तो सही है ये तो। मारो एक बार और मारो। बस बस बस, बीमारी पकड़ा गया यार। चाचा ये बोतल निकालिए तो, ये बोतल यहाँ बोतल कौन ढुका दिया यार? अरे यार ये बोतल ढुका दिया, हम तो डर गए यार। हाथ हटाइए तो स्टार्ट करने दीजिए। स्टार्ट करो तो, स्टार्ट करो। ये तो नया बीमारी निकल गया था यार। हाँ, मिस्त्री का दिमाग खराब कर देगा ये ड्राइवर लोग। ऐसा ड्राइवर रहता है। देखे आपको भी बोल रहा। अरे यार ये तो आप साउंड हैवी आ गया हो। तो चलो यही था वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो एंड सब्सक्राइब जरूर करो। तो ऐसे बीमारी होते रहता है और आप लोग भी ऐसे देखिएगा, सही से पगला बना देता है मिस्त्री लोग को। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके बाय।